हो दोस्तों? ठीक ठाक है भाई, मैं भी बहुत चंगा हूँ। जो वीडियो होने वाला है, ये जो हैंडल देख रहे हो आप लोग, ये हैंडल आज लगाने वाला हूँ हमारा बाइक पर। तो बाइक के ऊपर कुछ दिनों से वीडियो नहीं आ रहा है, और जो वायरिंग किट दिखाया था, स्पॉकेट देखा था, मैंने लगा दिया, उसको मैं वीडियो नहीं किया। और ये जो हैंडल देख रहे हो, हैंडल में थोड़ा जो है वो सा मतलब दिखा रहा हूँ हैंडल। ये जो हैंडल है ना, इसमें प्रॉब्लम आ गई है। मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ पर प्रॉब्लम होगा। बस ये आज लगाना है, ये थोड़ा हटका होगा, थोड़ा शॉर्ट होगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसा बाइक पे आए। सो गाइस, ये जो हैंडल देख रहे हो, पहले कुछ इस तरह सा था और अभी इस तरह से हो गया। क्योंकि इसमें प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बताता हूँ। ये पहले वहाँ से एक अंदर की तरफ एक नाट जाता था और यहाँ पे उसके अटैच रहता था, जैसे यहाँ देखो इस तरह। तो अभी ये हो गया टूट, क्योंकि इसमें प्रेशर पड़ गया था, ये हो गया ऐसे और ये टूट गया। अभी ये देखो बाहर आ जा रहा है, तो प्रॉब्लम हो गया। तो क्या इसमें वेल्डिंग करना था, बट इसमें वेल्ड नहीं हो रहा है। सो अभी इसको छोड़ो, फिर से एक नया हैंडल लगा देते और अच्छा दिखेगा। तो ब्लॉक लगा लेते हैं नया हैंडल। और इसको लगाने ये भाई बहुत ब्रांड है यार, इसमें बहुत यूनिक लुक आता है। मैं फिर से इसको लगाऊंगा ये हैंडल को। और ये हैंडल आपको अगर लगाना है तो उसको मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा, और ये इस वीडियो का भी दे दूँगा, देख लेना ये वीडियो में क्या कैसे लगा। और ये बुलेट सिंह बोईसर एक चैनल है जो कि बहुत फेमस चैनल है। उस भाई ने भी मुझे यार बहुत सपोर्ट किया उस वीडियो में, तो देख लेना। इस वीडियो का मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, और ये वीडियो देखो। इसको लगाने के लिए बेसिकली रेंज की तो 2-3 या रेंज की ज़रूरत पड़ेगी। इसका मैं क्या बोलते हैं उसको, 10 या 9 मुझे नहीं पता है, 9 है। उसको अभी खोलते हैं, अभी देखो। तो बस बताऊँ, ये इतना ब्रांड नहीं है, ठीक है। फिर ये एप्पल की तरह दिखता है। पहले जो भाई साहब थे जहाँ से मैं आपको मार्केट से लिया, ऑनलाइन से नहीं, तो मैं व्हाट्सएप में मैं जाकर मुझे एग्जैक्ट दे दो। तो एग्जैक्ट में क्या होता है कि ज़्यादा डिस्टेंस होता है, ज़्यादा लंबा हो जाता है। तो मैंने बोला थोड़ा छोटा दे दो यार, छोटा से अच्छा होगा। तो ये छोटा लाया, तो अभी ये लगाते हैं और किस तरह से होता है। तो प्रॉब्लम हो जाएगा, ये देखो यहाँ पे एक होल है, और ठीक ये जस्ट यहाँ से यहाँ पे नहीं है, मगर यहाँ पे थोड़ा उल्टा है। फिर भी यार काम चला लेंगे, बाइक अच्छा दिखना चाहिए और कोई बात नहीं। और No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. एक बात बताऊं, ये ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। मतलब ये आपके पास अगर दीवार है उस साइड पे, मतलब गाड़ी से अटैच हो गया है, मतलब हाथ से बचाता है ये, हाथ से में। Didn't even get to cross. I said I'm moving too far. Get to cross. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad, I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Yeah,
yeah, shooting, yeah, shooting, yeah, shooting, yeah, shooting shots. Shooting stars, shooting stars, shooting stars, shooting stars. Didn't even get to cross. ये को बाइक का टच होके रखता है। ये देखिए ये सब चीज़ें वहाँ पे हैं। फिलहाल क्या करेंगे, फिलहाल इन दोनों को खोलेंगे, क्योंकि ये कैसे टूटा पता है आपको। मैंने बताया कि यहाँ से टूट के गिर गया, तो ये झमेला हुआ अभी ये खोलने के लिए। बट ये दोनों अभी खुलेंगे तो इसका हैंडल का फ्रेम, ये रहा 4 बोल्ट और ये रहा हैंडल निकल गया। सो अभी नया वाला हैंडल को चिपकाएंगे। और मैं आपको एक बात बताता हूँ, ये जब हैंडल लगाया था तो यहाँ पे डायरेक्ट बोल्ट अटैच हो जाता था अंदर जाके। फिर अभी तो ये नहीं है, तो ये है, तो यहाँ पे तो बोल्ट नहीं है। तो अभी इसके ऊपर एक चिपकाएगा जो पहले आता था पल्सर में, जो दिखाऊंगा मेरे पास है, अभी इसको रखा है ये चीज़ जो यहाँ पे इंस्टॉल होगा। ऐसे फॉलो का लगाते हैं नया हैंडल। I said I'm moving too far, getting lost. तो एक साइड का काम ऑलमोस्ट हो चुका है, अभी दूसरे साइड का बाकी है। अभी दूसरे में लगाएंगे, इसके बाद देखेंगे, ट्राई करेंगे किस तरह से ये देखने में आती है। सो गाइस फाइनली ये काम हो चुका है और हैंडल नया लगा चुका हूँ। ये पुराना वाला ये रहा, जो ये बहुत भाई इसका बहुत ही डिमांड है। ठीक है, ये लगाने के बाद यार बहुत अच्छा कूलिंग लुक में चलाने के अच्छी है, देखने भी अच्छे लगते, चलाने भी अच्छे लगते। अभी जो लगाया वो भी यार फायर, दिखाता हूँ आपको। ये देखो बहुत कूल होगा। और मैं बताऊँ और दिक्कत क्या थी पहले वाली में और अभी क्या दिक्कत है मैं आपको दिखाता हूँ। पहले तो ज़्यादा हैंडल करता नहीं था, उतना आने के बाद ख़त्म। अभी देखो पूरा आ रहा है, हैंडल लग कर सकता हूँ अभी कोई प्रॉब्लम नहीं। और क्लच ब्रेक सब ठीक ठाक है। और अभी यार चलाने पे भी बहुत मस्त होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलती है ओवैसी एक 2 आधा फालतू वीडियो के लिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं।